we use in bread, burgers, candy, cereals and ice cream. What we are showing over there. 30% of these products we are using in this. Now if honey loops, chocos, flavored cornflakes are healthy for your health because they are having the caramel color, then having one bottle in a day is also healthy, correct? Yes ma'am. अरे मजा ले लो कुत्ते या बिल्ली में ट्राई करते हैं बॉडी को खराब करता है अपनी बॉडी बॉडी को सब खाते हैं तो एक अंडे के अंदर कितना फॉस्फोरिक एसिड होता है वो नहीं बोल रही बट आप लोग कहेंगे कि हम सिर्फ एग वाइट खाते हैं एग योक खाते ही नहीं है तो उसके हिसाब से 24 point something फॉस्फोरिक एसिड हो जाता है इफ यू विल गो फॉर द डाइटिशियन और योर सो कॉल्ड जिम ट्रेनर they will advise you to have 8 to 10 eggs in an initial day, correct? Yes. So, compare that Arda Sunday, iske andar 32.4 milligram of phosphoric acid hota hai with one bottle. Ab aap yahan pe kahenge ki ma'am, anda hume protein deta hai, aapki ko bottle kya de rahe hai? Ab mera aapse fir lot ke question hoga, ki sir mujhe bataiye, jab bhi hum add coca dete hai, तो क्या हम ये दिखाते हैं कि बच्चा साइकिल चलाता हुआ आ रहा है वो घर पहुंचा माँ ने दूध के ग्लास की जगह कोक का ग्लास दिया और बोला बेटा पी से प्रोटीन मिलेगा वी हैव मेड दिस प्रोडक्ट टू एनहांस योर मूवमेंट पार्टी करो जो करना है अपने किसी और तरीके से इसको एंजॉय करना है पिज्जा के साथ करना है सैंडविच के साथ करना है हमने ये नहीं बोला कि प्रोटीन दे रहा है तो प्रोटीन की अपेक्षा ठीक है Welcome to the caffeine one. Caffeine, ma'am, caffeine amount was zyada tha. Kisne bola tha? This one. Caffeine agar proper amount mein li jati hai, it is a stress buster. Theek hai? So iske andar 0.20% caffeine amount hai. Char bottle lagatar mat peena, will doesn't affect you. Ab hum compare thoda sa kar lete hain. Basic tea and coffee ke side has 4:1 ka ratio. 4 bottle of this, 1 mug of your tea and coffee. We'll go for the black coffee, the healthier one. Subah sham peeing ye fat cut ka bas gym todni hai aapko aage jaake. Right? So with that, it has 7:1 ka ratio. 7 bottle of this, 1 mug of your black coffee. We'll come to the green tea. I'm not talking about the organic one, jo aajkal market mein nahi mil rahi hai. So organic doesn't contain any caffeine, but aajkal jo hai, it has 5:1 ka ratio. 5 of this, and 1 mug of your green tea. Now the flavoring, the secret formula. इसी के अंदर हम सारे पेस्टिसाइड्स फर्टिलाइजर एसिड्स कीड़े मकौड़े मिलाते हैं ऐसा कुछ भी नहीं है बटरफ्लाई उड़ती रहती है अभी आती हूं मैं बाद में आती हूं बहुत क्वेश्चन है सो दिस इज वेल सर्टिफाइड फार्मूला फ्रॉम द गवर्नमेंट आपको जहर खिलाएगी नहीं आप ही रहेंगे जो राज इस पे करेगी करेक्ट सो इट इज हैविंग ओनली वेजिटेबल एंड फ्रूट्स अरोमा टू मेक फ्लेवर डिफरेंट फ्रॉम द अदर प्रोडक्ट्स व्हाई बिकॉज इंग्रेडिएंट्स मैंने सारे बता दिए अप्रॉक्स परसेंटेज भी बता दिए सीक्रेट फॉर्मूला भी बता देती हूँ कल मशीन लगा के तुम भी कुक बना लेना ठीक है ना मशीन लगा के कुक बना हो सकता है तुम लोगों से कोई कैपेबल हो कि कल मशीन लगवा के बनवा ले भाई हो सकता है तो दिस इज द रीजन वी आर टेकिंग एज इज एज अ सीक्रेट पहले इट वाज नोन बाय द दो लोग देन तीन देन पांच दो में तीन को इसलिए बताया क्योंकि लगा कोई जाएगा नहीं गया तीन में लगा कोई जाएगा नहीं गया पांच में भी अस्टेबल कोई जाता है तो फर्क नहीं पड़ता सो व्हाट व्हाई वी आर डिस्कसिंग दिस एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इज बैड इफ यू आर सिटिंग ऑन अ बीन बैग हैविंग 4
4 glass of milk back to back loose motions lag sakte hain agar wo nahi lage to regular piyoge addictive ho jaoge uske oh my god dude is very addictive to phir cholesterol badh sakta hai fat bhi badh sakta hai tum bimar bhi pad sakte ho gaay ko bolo ye galat hai aapne galat tarike se piya aapne glass liya aapki canteen thodi dur thi raste mein dhoop thi aap bhagte hue gaye canteen mein bhai ko bola bhai thandi coke can nikal de bhai ne nikal di humne pi li हम बाहर गए भाई को पूछा भाई गला कैसे रहा भाई ठंडी कोक पी ली आपने ठंडी पी ली थी धूप में से आके इसलिए प्रॉब्लम उसमें कोक की गलती नहीं है तुम फ्रिज में रखो धूप में रखो वी रियली डोंट केयर अबाउट इट प्रोडक्ट ग्लोवर्स ठीक है नाउ अब आते हैं हम एक्सपेरिमेंट्स पे ये एक सस्ता हार्पिक है ये टॉयलेट बहुत अच्छे साफ करता है ये इसकी प्रॉपर्टी है और ये ऐसा क्यों करता है जिन्होंने ये किया था वो आज दोबारा करेंगे और जिन्होंने नहीं किया ट्राई वो पहली बार करेंगे एक हाथ में लेंगे हम कोक की बॉटल एक हाथ में लेंगे हम लेमन का स्लाइस कोक विल ट्राई ऑन कमोड लेमन विल ट्राई ऑन इंडियन जिससे में आसानी होगी अगर इंडियन नहीं है तो कमोड पे ही कर लेना तो जब आप दोनों को कंपेयर करेंगे तो आपको जो रिजल्ट मिलेंगे वो कुछ इस प्रकार होंगे कि कोक 5 मिनट लेगी टॉयलेट साफ करने में वही लेमन आपको देगा इंस्टेंट रिएक्शन साफ स्पिट और साफ स्पिट और साफ तो वो ऐसा क्यों है क्योंकि लेमन के अंदर जो सिट्रिक एसिड का अमाउंट है वो 4 गुना ज्यादा है इफ वी विल कंबाइन अ फास्फोरिक एसिड प्लस कार्बन डाइऑक्साइड क्लियर तो कल से लेमन मत खाओ वो टॉयलेट सीट साफ कर रहा है अब रामदेव बाबा ने कहा कि भाई ये तो टॉयलेट क्लीनर है ऐसे मत पियो तो रामदेव बाबा के जितने भी सपोर्टर हैं उनको एक क्वेश्चन पूछ लीजिएगा कि जब कार्बोनेटेड ड्रिंक तो सभी सेम होती है जब इतनी प्रॉब्लम थी तो आप अपने मार्केट में दूसरे का प्रोडक्ट खरीद के अपने स्टिकर लगा के क्यों कार्बोनेटेड ड्रिंक निकाल दी और इनके काफी ऐसे प्रोडक्ट्स हैं वी डोंट वांट टू टॉक अबाउट दैट जो अभी भी रिजेक्ट हो चुके हैं तो वो ना बात के ऐसे बाबाओं के चक्कर में मत पड़ो आज का ब्लेस दीन मिश्वाहरा तुम आ नाउ वी कम टू द सेकंड एक्सपेरिमेंट हमने एक वीडियो देखी कोक के ग्लास में हमने दांत डाला स्वैप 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 90 डेज हमारा दांत गल चुका है हमने लाइक बटन दबा दिया इंस्टाग्राम पे वो दिल छाप दिया और हम निकल गए बल्कि हमने ट्राई करके भी नहीं देखा कि एक्चुअल में वो दांत गल रहा है या नहीं गल रहा हम उसके लिए तो अपना दांत तोड़ना मैम अगर हमने वो कर लिया भाई ट्राई हमने कर लिया ठीक है हमने ये बॉटल में दांत डाला हेल्दी दांत अब चैनी खैनी खाया हुआ दांत मत डाल देना कि मैं जल्दी कर चैनी खैनी ठीक है तो हमने हेल्दी दांत डाला ना क्योंकि 12 मंथ्स और अ ईयर वो पूरा दांत गलने में अब माय क्वेश्चन इज फ्रॉम यू और जो भी डेंटिस्ट या जो भी आपको बोलते हैं कि मत पियो उनसे एक क्वेश्चन पूछ लेना सर जब मैं सिप लेता हूं या आप लेकर आए हो आज तो क्या एक साल तक आप उसको अपने मुंह के अंदर रखेंगे डोंट वरी दांत नहीं गलेंगे अब क्योंकि दांत गल रहे हैं इसीलिए वो भूस भी गला सकता है इसके अंदर हम पी रहे हैं कार्बन डाइऑक्साइड है अंदर हड्डी आपकी गला देगी तो विद दैट पहले तो इसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड इतना अमाउंट होता नहीं जो अपनी हड्डियाँ गला दे सेकेंड चलो होता भी है तो आर बॉडी हैज बीन रिसाइकल प्रोसेस खाओगे पियोगे निकालोगे भी करेक्ट यस मैम नो मैम तो वो भी क्लियर हो गया नाउ हमने हमने कोक उबाली धुआं उड़ा नीचे काला पड़ गया चारकोल बन रहा है इसका इसे मत पियो इसके अंदर शुगर है इसके अंदर कैफीन है और इसके अंदर कैरमल कलर है शुगर का अगर नॉर्मल सिरप भी बॉइलिंग पॉइंट से ज्यादा पे उबालोगे ना नीचे पेल येलो कलर आ जाता है अब कैरमल और कैफीन मिला है अच्छा है चारकोल कलर बन रहा है नीला तो नहीं बन रहा ना पॉइजनस नहीं है नीला होता तो मैं मान लेती है पॉइजनस है क्लियर अब और कोई एक्सपेरिमेंट बचा है मेंटोस खाई थी और उसके बाद कोक पी ली ऑन द स्पॉट डेथ हो गई इंसान की ऑन द स्पॉट हुई अगर ले बुद्धि लगाओ दवाई मेंटोस पेपरमेंट की किसी भी गोली के साथ कार्बोनेटेड ड्रिंक मत पियो और अगर पी भी रहे हो तो हमें ब्लेम मत करो आप अब इससे मैं क्या कहना चाहती हूँ कि जैसे फेसबुक पे आपकी वीडियोस आती हैं और आप लाइक बटन दबा के वहाँ से निकल लेते हैं आपको तो फर्क पड़ता नहीं है भाई आपके एक एक लाइक से 1 मिलियन 1 बिलियन पड़ जाते हैं तो आपके एक लाइक से इस प्रोडक्ट पर फर्क जरूर पड़ता है तो आगे से या तो स्क्रॉल डाउन कर दीजिए या तो स्क्रॉल डाउन कर दीजिए सर्च मत करिए डिसलाइक का ऑप्शन आया नहीं अभी ठीक है सर्च मत करिए रिसर्च करिए अगर यू आर द यंगस्टर अगर आपको फील होता है कि ये प्रोडक्ट खराब है और या इससे कोई प्रॉब्लम आपको हो सकती है तो आप भी झिझक वेबसाइट पे जाइए अपने क्वेश्चन डालिए वी विल हैप्पी टू
ना बन रही। अब किसी के कोई सवाल जवाब हो? फ्लेवर कहाँ से आती है? Thank you, man.